हेलो साथियों, नमस्कार। आप सभी का एग्जाम इंस्ट्रक्टर चैनल में हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि आप सभी को बीएसएफ एससीएम के अंदर 7 ऐसी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो सभी करते हैं, बट उसके दिमाग में नहीं आता है कि कौन सी 7 ऐसी मिस्टेक्स हैं जो नहीं करनी चाहिए आपकी टाइपिंग इंप्रूव करने के लिए। और आप सभी को पता है कि सितंबर के फर्स्ट वीक में बीएसएफ एससीएम का एग्जाम होने वाला है, तो उसके बाद में टाइपिंग का समय आपको 1 से 2 मंथ मिलेगा। तो समय रहते हुए आप अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर दे, वरना आप 1 से 2 मंथ के अंदर टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ा सकते हो और ना ही एक्यूरेसी सही कर सकते हो। हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि 7 ऐसी कौन सी मिस्टेक्स है जो नहीं करनी चाहिए आपको। सबसे पहले आपका डाउट होगा कि बीएसएफ एससीएम के अंदर हार्ड या इजी वर्ड या पैसेज आएगा। और दूसरा है स्पेस बटन काउंट होगा या नहीं होगा, प्रतीक चिन्ह और नंबर कितने आएंगे, टाइपिंग में कितने लेटर का वर्ड आता है, अगर डेस्कटॉप पे होता है तो ऑटो स्क्रॉलिंग होता है या फिर हमें करना पड़ता है। और छठी मिस्टेक्स है हाफ मिस्टेक्स या फुल मिस्टेक्स क्या होती हैं। और टाइपिंग करते समय वर्ड के अंदर अगर एक लेटर छूट गया तो आगे वाली टाइपिंग सही होगी या गलत होगी। इस वीडियो के अंदर आपको इन सभी प्रश्नों का जवाब मिलेगा। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। और आपके टाइपिंग अगर 20 से 30 पे आके रुक गई है तो 40 से 45 जाने में यह बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। इस वीडियो को एक बार जरूर देखें। आगे हम बात करते हैं कि इस वीडियो को देखने से पहले एक बार इस वीडियो को भी जरूर देखना। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है। इस वीडियो के अंदर बिना लैपटॉप आपको टाइपिंग कैसे करना है और टाइपिंग के रूल क्या है, बीएसएफ के पोजीशन आपको किस प्रकार बैठना चाहिए और टाइपिंग करते समय अपना माइंडसेट क्या रखना चाहिए, पेपर पे और डेस्कटॉप पे करने में क्या फर्क होता है और कैसे करना चाहिए, टाइपिंग स्पीड कैसे इंक्रीज करनी चाहिए, इन सभी प्रश्नों का जवाब इस वीडियो के अंदर दिया गया है। और इस वीडियो को भी एक बार जरूर देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे हम बात करते हैं। पहली बात यानी बीएसएफ एससीएम के अंदर टाइपिंग यानी हार्ड पैसेज आएगा या इजी। अभी आप सभी नॉर्मल 2 सॉफ्टवेयर के यूज बहुत ज्यादा कर रहे हो। पहला है सोनी और दूसरा है सोनमा। इस इसके अंदर तो क्या है, आप बैक स्पेस है वो डीएक्टिवेट कर सकते हो और हाईलाइट को भी एक्टिव डीएक्टिव कर सकते हो। सोनमा के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, यानी आप बैक स्पेस बंद नहीं कर सकते हो और इसमें बहुत ही ज्यादा नॉर्मल टाइपिंग होती है, तो स्पीड बहुत ज्यादा आपकी बढ़ जाएगी। और इसके अंदर सोनमा के अंदर आप सभी ने शुरुआत में सोनमा से ही की होगा, बट सोनी के अंदर ऐसा सिस्टम है कि बीएसएफ एससीएम के सारे रूल्स फॉलो किए जा रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग आपकी टाइपिंग होती है। पर सोनी के अंदर एक समस्या है कि बहुत ही ज्यादा हार्ड टाइपिंग है इसके अंदर, यानी हार्ड पैसेज दिए गए हैं, सोनमा के अंदर इजी दी गई है। तो बीएसएफ एससीएम के अंदर आपके कैसे आएंगे, बीएसएफ एससीएम के अंदर इन दोनों के पैसेज दिए हुए हैं ऐसा नहीं आएगा। आपको एक ही पैसेज मिलेगा जो 500 से 800 वर्ड का होगा। ऐसे नहीं कि 3-4 लाइन का एक पैसेज बना दिया, इस प्रकार नहीं होगा। आपके एक ही पैसेज होगा, उसको स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है। अगर पेज दिया है तो पेज पर करना है, पेज के अकॉर्डिंग देख के करना है। डेस्कटॉप पे दिया है तो डेस्कटॉप के अनुसार होगा आपको। अगली मिस्टेक्स है स्पेस बटन काउंट, यानी स्पेस बटन काउंट। ये अभी तक मैं भी काफी रिसर्च किया हूं, अभी तक कुछ खास पता नहीं चला है कि आप बैक स्पेस काउंट होगा या नहीं होगा। यानी जैसे आप ये लिख रहे हो स्पेस बटन, तो इसके बीच वाला ये स्पेस बटन है, ये काउंट होगा या नहीं होगा। तो काफी मैंने रिसर्च किया है तो काफी विद्यार्थियों ने बताया और काफी मेरे दोस्त भी लगे हुए हैं बीएसएफ एससीएम के अंदर, तो उन्होंने बताया है कि इसकी कुछ ऑथेंटिक जानकारी नहीं है, ये काउंट नहीं होता है, लगभग चांसेस है। और प्रतीक चिन्ह और नंबर, पैसेज के अंदर प्रतीक चिन्ह और नंबर कितने आते हैं, तो उन्होंने बताया है कि एक फुल स्टॉप और कोमा का ज्यादा प्रयोग होता है, नंबर्स का इतना प्रयोग नहीं होता है। बहुत ही रेयर केस में कोई नंबर आ जाता है, 1-2,
ज्यादा इतना नंबर नहीं आता है। और ऐसे ऐसे नहीं कि संबोधनवाचक और प्रश्नवाचक चिन्ह इनका उपयोग कम होता है, ज्यादातर कोमा और फुल स्टॉप का उपयोग होता है। चौथी है टाइपिंग में, टाइपिंग के अंदर आपके कितने लेटर्स का वर्ड बनेगा। यानी बीएसएफ एससीएम का आपके रूल्स है 5 लेटर का एक वर्ड बनेगा। इसके अकॉर्डिंग आपके टाइपिंग के अंदर पैसेज के अंदर इस प्रकार भी आ सकते हैं, जैसे आई भी आ सकता है, एम भी आ सकता है, द भी आ सकता है, या फिर इनसे बड़ा भी आ सकता है। ऐसा एक लिख दिया बीएसएफ एचसीएम, तो ये 6 लेटर का हो गया। तो इस प्रकार के भी 7 से 8 लेटर तक लगभग चांसेज हैं 7 से 8 लेटर के, और एक दो वर्ड आपको 8 से 10 लेटर का भी वर्ड मिल सकता है। ज्यादा नहीं आएंगे, 101 या 2 वर्ड ऐसे आएंगे। अगली मिस्टेक्स आप क्या करते हैं कि डेस्कटॉप पर किस प्रकार करनी चाहिए, और अगर डेस्कटॉप पे है तो ऑटो स्क्रॉल होगा या फिर हमें करना पड़ेगा। अब अगर आपके पास वो आपको पेज दे दिया, ये आपको एक पेज मिलेगा, उसके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का पैसेज नहीं होगा, सीधा पूरा का पूरा यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ तक खत्म होगा। ये पूरा एक पैसेज मिलेगा और डेस्कटॉप आपको इस प्रकार शो होगी। यहाँ पे आपका नाम वगैरह आएगा, डिटेल्स, और इधर आपका फोटो आएगा, और नीचे ओनली इतना सा मिलेगा जिसके अंदर केवल 2 लाइन दिखेगी, और उसके बाद वाला आप टाइपिंग करोगे वो हाइड रहेगा, आपको नहीं दिखेगा। तो इस प्रकार आपको पेज को सामने डेस्कटॉप पे रख के टाइपिंग करना है, या फिर नीचे सामने किसी जो आपको अच्छा लगे उस प्रकार आपको देख के करना है। अगर आपके डेस्कटॉप पे हुआ तो आपके ऑटो स्क्रॉल सिस्टम होगा। आगे हैं हाफ मिस्टेक्स और फुल मिस्टेक्स क्या होती हैं। हाफ मिस्टेक्स ये होती हैं, जैसे मान लो आप लिख रहे हो एचसीएम, या फिर आप बीएसएफ लिख रहे हो कैपिटल अक्षर के अंदर। अब हाफ मिस्टेक्स कौन सी होगी, जैसे आप ये सभी कैपिटल अक्षर के अंदर लिखा हुआ है, तो आपने ये लिख दिया, ये कैपिटल और ये स्मॉल, ये वापिस कैपिटल, और बाकी वाले आपने सेम कैपिटल लिखे हैं, तो ये आपके हाफ मिस्टेक्स के अंदर आएगा। और फुल मिस्टेक्स क्या होगी, फुल मिस्टेक्स के अंदर आपने बीएसएफ लिख दिया ये, और एफ की जगह आपके जी हो गया, और उसके बाद में आपने स्पेस दे दिया या फिर कोई दूसरा लेटर लिख दिया, तो ये आपके फुल मिस्टेक्स के अंदर काउंट होगी। आगे हम बात करते हैं कि टाइपिंग करते समय एक वर्ड के अंदर लेटर छूट जाता है तो आगे वाली टाइपिंग गलत होगी या नहीं होगी। जैसे हम बात करते हैं, एक यह वर्ड है आपका लेटर। अब इसके अंदर आप सोच रहे हैं कि हमारा ये एक ई छूट गया है, आपने लिख दिया है ये लेटर, और आगे आपने अपने आप लिखते हुए ऐसे लिख दिया है। यहाँ पे स्पेस था तो आपने स्पेस दबा दिया और इसके अंदर एक छूट गया, तो ये एक ही मिस्टेक्स होगी, आगे वाला मिस्टेक्स नहीं होगा। इनसे डरेना आप, ऐसे नहीं कि एक आपने लेटर छोड़ दिया और बाकी आगे वाली पूरी की पूरी गलत हो जाएगी। ये थोड़ा सोनी सॉफ्टवेयर है, इसके अंदर ये प्रॉब्लम है कि एक लेटर छूट जाता है तो आगे वाली टाइपिंग पूरी की पूरी गलत हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर करना। अगर आपके कोई भी समस्या है टाइपिंग के रिलेटेड, कोई भी किसी भी प्रकार का प्रश्न है, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखें, हम आपके समस्या का सॉल्यूशन करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।